खर्राटा आना नॉर्मल होता है, लेकिन एबनॉर्मल उस वक्त होता है जब हमको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होता है। स्लीप एपनिया में लोग सोते सोते बार बार सांस लेना बंद कर देते हैं और फिर से सांस लेने लगते हैं। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया उस वक्त होता है जब हमारे गले की मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं। जब हमारे गले की पीछे वाली मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं तो हमारा जो सांस की नलकी होती है वह ब्लॉक हो जाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ होती है, मतलब दिक्कत होती है, सांस नहीं लिया जाता है और इंसान बार बार सो करके उठ जाता है बार बार।